So hello guys, welcome to Let's Speak English. So guys, in this video we are going to learn some daily uses utensil in our kitchen. Yes guys, some daily uses utensil in our kitchen. So let's start. Thali. Thali means plate. Plater. But thali, what is the difference between plate and plater? गाइज प्लेटर हम उसे बोलते हैं जिस थाली में 4-5 सेक्शन होता है, उसको हम ट्रे भी बोलते हैं. सो वी कैन से ट्रे और वी कैन से प्लेटर. देन कटोरा. कटोरा को हम बोलते हैं बोल, BOWL. देन कांटे का चम्मच को हम बोलते हैं फोर्क, FORK. देन कम टू गाइज पीलर. इट्स सो ईजी. व्हाट इज द मीनिंग? पील मीन्स छिलका उतारना. आलू का छिलका उतारना, गाजर का छिलका उतारना, कद्दू का छिलका उतारना, उसको हम बोलते हैं पील. प्लीज़ पील द पोटैटो, प्लीज़ पील द कैरेट, प्लीज़ पील द पंपकिन. सो गाइस, जिससे हम छिलते हैं उस मशीन को हम बोलते हैं पीलर, PEELLER, पीलर. देन कम टू टी पोट. का चाय हम जहाँ पे रखते हैं उसको बोलते हैं टी पोट. देन कम टू स्पून, SPOON. स्पून मतलब चम्मच को हम बोलते हैं स्पून. देन कम टू कप मीन्स जिससे हम चाय पीते हैं उससे हम बोलते हैं कप, CUP कप. देन कम टू टी स्ट्रेनर. गाइस, द मीनिंग ऑफ टी स्ट्रेनर, चाय छकनी, जिससे हम चाय को छकते हैं उसको हम बोलते हैं टी स्ट्रेनर. देन कम टू टोंग, TONG. टोंग मीन्स चिमटा, जिससे हम चिमटे हैं उसको हम बोलते हैं चिमटा. रोटी को पकड़ने के लिए हम उसको यूज करते हैं, गर्म रोटी को पकड़ने के लिए, तो हम उसको बोलते हैं टोंग. देन कम टू सिफ्टर. गाइस, जिसको हम किसी पकोड़े को तेल से उबलने के लिए जिसको हम यूज़ करते हैं उसको हम बोलते हैं सिफ्टर, SIFTER, सिफ्टर. देन कम टू गाइज रोलिंग पिन. जो हम रोटी जिससे बेलते हैं हम उसको बोलते हैं रोलिंग पिन, ROLLING, रोलिंग पिन. देन गाइज कम टू सिकल. सिकल इज one type of instrument. Here we can say that we are used to cut the crops, like कोई धान हो गया, कोई गेहूँ हो गया. ओके, इट्स कॉल्ड सिकल. देन कम टू चूल्हा को हम बोलते हैं स्टोव, STOV, स्टोव. देन गाइज कम टू ग्राइंड स्टोन. गाइज, ग्राइंड मीन्स किसी को मतलब चकमाचूर कर देना, किसी को चूर को देना को हम कहते हैं ग्राइंड. और जिस पत्थर से आप लाइक गांव में भी होता है कि जो मसाला वगैरह होता है उसको हम इसी से ही चूर करते हैं, तो इसको हम बोलते हैं ग्राइंड स्टोन. देन कम टू पेस्टल. पेस्टल को गाइज हम कहते हैं हिंदी में हेमदस्ता. कोई हमारा मसाला कूटता है या फिर कोई आयुर्वेदिक चीज़ हम पीसने के लिए यूज़ करते हैं उसको हम कहते हैं पेस्टल, PESTLE, पेस्टल. देन कम टू लेडल. गाइज, लेडल मीन्स कोई सब्जी को सर्व करने के लिए हम इसे यूज करते हैं या फिर कोई कुछ में यूज करते हैं तो उसको हम बोलते हैं लेडल, LADL, लेडल. देन कम टू वोक मीन्स गाइज कढ़ाई को बोलते हैं वोक. देन कम टू सॉसपेंस. स्पेशली वी आर यूजिंग दिस फॉर मेकिंग टी, फॉर मेकिंग हॉट द मिल्क. ओके, इसको हम कहते हैं सॉसपेंस. देन कम टू लीड. गाइज, ढक्कन को हम कहते हैं लीड, LID. एंड गाइज, दिस इज द प्लेस वेयर वी आर कीपिंग आवर डिशेस. इसको हम कहते हैं डिश रैक. देन कम टू जिसको हम नींबू को निचोड़ते हैं उसको हम बोलते हैं लेमन स्क्वेजर. देन गाइज, एक बर्तन मांजने के लिए जो हम कोई यूज करते हैं स्टील का, उसको हम कहते हैं स्टील वूल. देन कम टू मेसर. जो मिक्स करने के लिए जो हम यूज़ करते हैं उसको हम बोलते हैं मेसर. जैसे पोटैटो मेसर हो गया, फ्लोर मेसर हो गया, उसको हम कहते हैं मेसर, MASHER. Okay guys, so guys, here is some word. Hope you like the video, and if you like then please share the video, subscribe the channel. Thank you so much.